अब रुक करेंगे चमोली से बड़ी खबर का, जहां बारिश और बर्फबारी के बाद जिले में मौसम सुहावना बना हुआ है। बड़ी खबर चमोली से आपको बता रहे हैं, बद्रीनाथ मोटर मार्ग हनुमान चट्टी से आगे बर्फ से अवरुद्ध हो गया है। मंडल चोपता मोटर मार्ग भी बाधित हुआ है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर लगातार पहाड़ों में बारिश और बर्फबारी हुई, जिसकी वजह से अब मौसम सुहावना हो गया है। चमोली की यह खबर है, जहां पर धूप खिली हुई नजर आ रही है और बर्फ की सफेद चादर से पहाड़ ढके हुए हैं। वहीं आपको बता दें कि बद्रीनाथ मोटर मार्ग हनुमान चट्टी से आगे बर्फ से बाधित हुआ है। वहीं मंडल चोपता मोटर मार्ग भी बंद है। तो लंबे इंतजार के बाद अब पहाड़ों में बर्फबारी हुई है। फरवरी के शुरुआती दिन में बर्फबारी और बारिश पहाड़ी क्षेत्रों में देखने को मिली है और अब दूसरे दिन जो है वो मौसम सुहावना हो गया है, जहां पर आप देख सकते हैं बर्फ की सफ़ेद चादर से पूरा क्षेत्र ढका हुआ है। हालांकि बर्फ पड़ने की वजह से जो मार्ग है वो अवरुद्ध भी हुए हैं। बद्रीनाथ मोटर मार्ग हनुमान चट्टी से आगे बर्फ से अवरुद्ध हुआ है। वहीं मंडल चोपता मोटर मार्ग भी बाधित हुआ है।